देखो पप्पा आपकी कौनो बुराई उराई ना करो। देख लो 2 बेर डॉक्टर एक बेर पेशेंट लेकर भाग गा खांसी से ना। अरे कहां गया? अरे वो का करत यार? यार तू यही का करत? तू ही पे व्हीलचेयर पे लेके आया देख खसिया जवन चलो कहां गया पप्पा? अरे वो अच्छा बता कहां गया? अरे आज चिप को खांसी होई गया यार। हटाओ चलाओ। आओ ते शुरू कर दिया परेशान कर या हो तू। आओ ना चिल्लो आओ बैठो यार। अब की खांसी हो ना बहु रहा हो एकदम। लियो कहीं तक खांसी हो ना खास को लिए कहां गए बहु बरात नहीं गए। अरे यार यहाँ कहाँ आ गए तुम यार? पता नहीं कौन सी खांसी तुम्हारा साला सुकून से हगने भी नहीं देते। तुम इधर लेटो, इधर आओ, इधर आओ, इधर लेटो। मान जैसा खाई था बड़ी खूब है जा साहन निकाल कर का खूब निकाल यार। तू ये का डॉक्टर साहब सुई लगाओ बढ़िया कसम से यार परेशान करते। एक काम करो, तुम मुंह पकड़ के रखो, मैं ग्लूकोज लेके आता हूँ। ठीक जा डॉक्टर साहब लेके आओ जल्दी। चलो इसको चढ़ने दो पूरा, तुम्हारी खांसी ठीक हो जाएगी। जब ये तुम्हारे फेफड़े में जाएगा ना, तुम्हारा उछलना कूदना सब बंद हो जाएगा। महतारी कसम ठीक हो जाए डॉक्टर साहब। अरे उठो ना उठो ना यार। कहां परेशान हो गए तो चढ़ी। अरे तू बहुराएगा बाबा कोई कहां गए पापा? भाई तुम्हारा बाप ना एकदम से परेशान कर देगा यार। अरे तो डॉक्टर साहब हम का जाने उड़ा था मुंह तो परेशान कर। चलो वहां उठो जा। चलो नीचे चलो। तू वहां कहां घुसरा रहे हो? अरे यार पेशाब करे जा रहे तो सिस्टम हो बेटा तूने मुझे इग्नोर किया तो तेरा सर्वनाश जाएगा। आज तो सब्सक्राइब कर देगा तो तेरा कल्याण हो जाएगा। घुसरी जात हो अरे यार। भाई अगर इस बार ये नर्स वर्स लेके भागा ना तो फिर तेरी खैरियत नहीं, बता दे रहा हूं। अरे तो डॉक्टर साहब आ जाने यार ये कहां से आई ये बप्पा भी कहां छोड़ के भाग गया। लागत आपकी सही नीचे आ गए। डॉक्टर साहब चलो नीचे आ। ना मजा। अरे यार ये का करा तो ये का बुरा बात हम कहां गए? अरे यार वो बाहर आ। अरे यार इतना मजा आवत है महतारी कसम बस तेरा खांसी कैसी तैसी। अरे यार पापा यही का करत हो यार? कम से कम बुला पसवा तो लगवाई थे। लगवाई यार कहां गए? यार परेशान नहीं करे। एक काम कर, इसको लेके जा, आज ग्लूकोज नहीं चढ़ा पाऊंगा इसका। लेके जा यार पापा। अरे डॉक्टर अरे यार यार पापा मैं मार खवाई दियो। अरे हमार कौन गलती है? अरे यार अरे हम रोको यार। अरे चल